प्रेगनेंसी में खांसी जुकाम हो गया है तो क्या करें? वही प्रेगनेंसी का दौर ऐसा दौर होता है कि महिलाओं को अपना ध्यान रखने के साथ साथ बच्चे का ध्यान भी रखना है जो उनके गर्भ में है। आप गुनगुने पानी में नमक डालकर गरारे करें तो जल्द ही सर्दी और खांसी कंट्रोल हो जाएगी। दिन में 3 से 4 बार गरारे जरूर करें। प्रेगनेंसी में पर्याप्त मात्रा में नींद लें क्योंकि इसका असर महिला के अंदर पल रहे बच्चे पर होगा। आराम करने के दौरान शरीर में बहुत सारी चीजें रिपेयर हो जाती हैं। गर्म पानी में शहद मिलाकर पिएं, इससे सर्दी कंट्रोल रहेगी। शहद की तासीर गर्म होती है और इसमें कई पोषक तत्व होते हैं। आप चाहें तो इसमें नींबू भी मिला सकते हैं।